अस्सलामुअलैकुम गाइस, एसटी फूड्स में आपको खुश आमदीद। आज की जो रेसिपी है वो है क्लब सैंडविच पे। इसको बनाना बहुत ही आसान है। एक सिंपल सी रेसिपी आज फिर आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। आप लोगों को मैं सिंपल जो है पिक्चर्स लेके नीचे मेंशन करता हूँ कि ये रेसिपी मतलब ये इंग्रेडिएंट्स हैं, इतने इतने आपने ऐड करने हैं और चिकन के कितने ग्राम है, मतलब सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बाकायदा पिक्चर में मेंशन करता हूँ। सेम आप लोगों ने उसी प्रोसीजर को फॉलो करना है। इंशाल्लाह आपकी जो रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार तैयार होगी। आप लोगों ने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। चलते हैं वीडियो की तरफ।